हेलो एवरीबॉडी, दिस इज़ अ लेक्चर फॉर द फाइनल ईयर स्टूडेंट्स एंड दिस टॉपिक व्हिच विल बी डिस्कस्ड ऑन द बिहाफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ ऑर्गन एंड ऑफ मेडिसिन. द टॉपिक इज इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल द BHMS क्लासेस, बट स्पेशली दिस पर्टिकुलरली दिस क्लास इज फॉर द फोर्थ BHMS स्टूडेंट्स. द टॉपिक इज History of homeopathy in India. Now I have divided into two parts as because it is a very long chapter. तो इसलिए कि बहुत ज़्यादा एक साथ ब्रेन में नहीं जाएगा, इसलिए it is divided into two parts. So we will start from part one. Now first of all we should know the how homeopathy has arrived in India. So homeopathy, it was originated in Germany by Dr. Christian Friedrich Samuel Hahnemann, and after a certain time it came to India. According to the information, on 1810 a German physician and geologist, he came to India for some investigation. And he started distributing homeopathic medicine in some areas of West Bengal, by that time Bengal, some areas of Calcutta. Another information is there, one Dr. Mullen of London Missionary Society, he came to India and he used to distribute homeopathic medicine at the area of Bhavanipur, Calcutta. So from the very beginning we can see that in India, today what you say Bengal, the adjacent to Calcutta, the eastern India, it was the first to receive the homeopathic medicine. But the most important factor regarding the starting of homeopathy in India was the coming of John Martin Honigberger. John Martin Honigberger, we get various informations from his book, The 35 Years in the East, Adventures, Discoveries, Experiments and Historical Sketches of Punjab and Kashmir. Dr. Honigberger came to India twice. Once he came to India in 1839 and again he returned in 1852. So from 1852 to 1860, he practiced in Calcutta and was chiefly known as a cholera doctor. He learned homeopathy from Hahnemann in Paris by 1835. Now the thing is that we can say Honigberger, John Martin Honigberger, as the first and foremost person to bring homeopathy in India. Why? Because before Honigberger, what we see that Dr. Mullen and some other unknown homeopathic physicians, they came to India. But after that, homeopathy was not continued properly in India. It was after the coming of John Martin Honigberger that homeopathy started and continued in India. So this is the most important fact, what actually happened in 1839. Dr. John Martin Honigberger came to India, and by the time in Punjab, Maharaja Ranjit Singh was suffering from some skin diseases, and many treatments were failed, but John Martin Honigberger, he treated Maharaja Ranjit Singh and he completely cured him from his skin diseases. The medicine was given Dalkamara, and by this time Maharaja Ranjit Singh was very very pleased by the treatment of Honigberger. And we can see that जब राजा क्योर हो जाते हैं तो नेचुरली क्या होता है कि फैल जाता है कि ये बहुत अच्छा है, काम हो गया, एंड राजा भी खुश हो गया. तो बहुत सारे इन्होंने क्या किया, ही स्टार्टेड प्रीचिंग होम्योपैथी. इस कारण से क्या हुआ कि होम्योपैथी को एक पॉपुलैरिटी गेन हो गया पंजाब के रीजन में उस समय में. और यही जो समय था 1839 जो था, उस समय से हम कह सकते हैं कि इंडिया में होम्योपैथी का प्रॉपर एस्टेब्लिशमेंट होना शुरू हुआ. So we see that the
John Martin Honigberger, we can consider him as the person who brought homeopathy to India. इसके बाद हम लोग देखेंगे कि कैसे कैसे घटनाएं हुए थे. वी विल सी दैट देयर आर द एवोल्यूशन ऑफ होम्योपैथी एंड इन इंडिया एंड धीरे धीरे इन वेरियस पार्ट्स ऑफ इंडिया होम्योपैथी वॉज स्टार्टेड एडवांसिंग. वी सी दैट इन 1846. अच्छा, एक बात यह है कि इस चीज़ को देखते वक्त हमको थोड़ा समय जो है कि कौन सा समय में कहाँ पे क्या हो रहा है इसका ध्यान रखना पड़ेगा. सो राउंड अबाउट 1846 देयर आर होम्योपैथिक हॉस्पिटल्स स्टार्टेड बाय सर्जन सैमुअल ब्रुकिन. बहुत इंपॉर्टेंट है. अ रिटायर्ड मेडिकल ऑफिसर एट तंजोर एट पाडुकुटा इन साउथ इंडिया अंडर द पैट्रोनेज ऑफ द राजास. इन नवंबर 1851 अ नेटिव होम्योपैथिक हॉस्पिटल एंड फ्री डिस्पेंसरी वॉज स्टार्टेड एट कैलकाटा अंडर द पैट्रोनेज ऑफ द हम्बल सर जॉन हंटर लिटर डेप्यूटी गवर्नर ऑफ बंगाल एंड प्रेसिडेंट ऑफ द काउंसिल ऑफ इंडिया. बाय दैट टाइम इंडिया वॉज अंडर द rule of the British. So we can see that two homeopathic hospitals, one in Padukota and another in Calcutta, by 1846 and 1851 it grew up. By the time in Calcutta, Kolkata में Fort William करके जगह है, आज भी है. इट इज़ कंसिडर टूडे एज अ मिलिटरी बेस. उस समय में ये मिलिटरी बेस के लिए ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनाया था. तो फोर्ट विलियम के अंदर जो लोग थे, सोल्जर्स थे, उसमें डॉक्टर रादरफोर्ड करके एंड डॉक्टर रासेल, डॉक्टर कूपर, दिस पर्सन दे वेयर फॉन्ड ऑफ होम्योपैथी एंड इट इज सीन दैट होम्योपैथिक मेडिसिन वेयर डिस्पेंस्ड बाय दिस पर्सन बाय द टाइम ऑफ 1848. नाउ बाय दिस टाइम डॉक्टर टोनर, he was a French allopath who was converted into homeopath. Dr. Toner, he was at Calcutta and he was appointed as a physician in the dispensary, and we can see that it was the time now 1851. हम धीरे धीरे आगे बढ़े तो 1851 में Dr. Toner, he was an allopathic MD. And this French homeopath, he proved Acalypha indica. He was also having a good contribution in homeopathy. In the year 1851, he was the first health officer of the town of Calcutta, and later he established a homeopathic hospital. So we see that by 1851 in Calcutta, the homeopathic medicine was gradually being established. Now we can see in this slide, we can see three pictures. These are the very these are persons who we can see that one is the Dr. Rajendralal Datta, one is Mahendralal Sarkar, and one is Dr. Pratap Chandra Majumdar. So these are the three persons who we can say that the pioneers of homeopathy in India. In 1861, a virulent epidemic of malarial fever was raging over lower Bengal, that is the southern Bengal, and it was at this juncture that the great philanthropist Babu Rajendralal Datta, a layman, truly laid the foundation of homeopathy. We can say that in India, the father of homeopathy in India was Babu Rajendralal Datta. Now let me tell you, the Babu Rajendralal Datta, the word Babu was a title affixed. We can say that before the name, the actual name is Rajendralal Datta, and in Bengali we say Rajendralal Datto, and Babu was the we can say that it's a respectful word added. जैसे कि हम लोग मिस्टर, मिसेस, श्री एक्सेट्रा यूज़ करते हैं, तो ये बाबू जो है, इट इज़ नॉट, जैसे हिंदी में कहते हैं कि बाबू का मतलब क्लार्क है, ये क्लार्क नहीं है. बाबू का मतलब ही इज़ अ रेस्पेक्टेड पर्सन इन द सोसाइटी. Babu Rajendralal Datta was basically a businessman, and he was very fond of homeopathy. He used to practice homeopathy by himself, and by his practice homeopathy get a proper establishment in Calcutta, and as well as this was the starting of the popularity of homeopathy throughout India. Dr. Mahendralal Sarkar, he was the greatest degree holder एंड वॉज अ फर्स्ट क्लास फर्स्ट इन एलोपैथिक मेडिसिन बाय दैट टाइम. जबकि जिस समय में सिर्फ अंग्रेज़ों का स्टूडेंट्स हुआ करते थे, तो उस समय में ये पहला व्यक्ति है इंडियन में. वी फील प्राउड ऑफ इट दैट इन्होंने सबको हरा के सबसे प्रथम स्थान अधिकार किया था इन द
exams of the allopathic system. He was converted to homeopathy by Babu Rajendra Lal Datta. उसका भी बहुत शानदार कहानी है, हम आगे बढ़ेंगे देखेंगे. अनदर वॉज एंड नाउ सी अनदर थिंग इज दैट डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार, वी कैन कॉल हिम एज अ फॉस्टरर ऑफ होम्योपैथी इन इंडिया. बाबू तो हम लोग अभी तक जो देख रहे हैं कि तीन व्यक्ति का नाम बहुत इंपॉर्टेंट आ रहा है. वन इज डॉक्टर जॉन मार्टिन हॉनिंगबर्गर, जिन्होंने इंडिया में होम्योपैथी को लाया. एंड नेक्स्ट है फादर ऑफ होम्योपैथी इन इंडिया, दैट इज बाबू राजेंद्र लाल दत्ता. एंड नेक्स्ट द फॉस्टरर ऑफ होम्योपैथी इन इंडिया, दैट इज डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन डॉक्टर प्रताप चंद्र मजूमदार, ही हैज अ ग्रेट होम्योपैथ एंड ही वॉज द फाउंडर ऑफ द कैलकाटा होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज इन 1885. दिस इज द ओल्डेस्ट होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज प्रेजेंटली रनिंग सक्सेसफुली एंड इट इज वन ऑफ द मॉडल होम्योपैथिक कॉलेज थ्रू आउट इंडिया. सो दिस कैलकाटा होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज वॉज फाउंडेड बाई डॉक्टर प्रताप चंद्र मजूमदार. सो रिगार्डिंग बाबू राजेंद्र लाल दत्ता, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आस टू नो अबाउट हिम. बाबू राजेंद्र लाल दत्ता मे बी कॉल्ड द फादर ऑफ इंडियन होम्योपैथी. ही कन्वर्टेड डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार टू होम्योपैथी. ही ब्रॉट होम्योपैथी इन टू हाई एस्टीम बाई क्योरिंग इलस्ट्रस लुमिनरीज लाइक पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राजा सर राधाकांत देव एंड स्कोर्स ऑफ अदर्स. वी कैन सी दैट देयर आर मेनी मेनी मोर स्टॉलवर्ट्स ऑफ होम्योपैथी इन कैलकाटा बाय दैट टाइम. पंडित ईश्वरचंद्र विद्यासागर ही इस हम उनको कहते हैं कि हम लोग जो इन बंगाली में जो लोग आ ई पढ़ते हैं और आ क ख बोलते हैं, तो इनका पढ़ने का जो एक रिवोल्यूशन जो लाए थे हैं, ये थे ईश्वरचंद्र विद्यासागर. इनका ओरिजिनल नाम ईश्वरचंद्र बंदोपाध्याय, दैट इज ईश्वरचंद्र बनर्जी. एंड ईश्वरचंद्र विद्यासागर वॉज द टाइटल गिवन टू हिम ड्यू टू हिज इमेंस नॉलेज. उनके जैसा नॉलेज मतलब पूरा भारत में आज भी बहुत कम लोगों का हुआ है. तो ईश्वरचंद्र विद्यासागर वॉज ट्रीटेड बाय बाबू राजेंद्र लाल दत्ता. एंड वी कैन सी दैट ब्लाटा ओरिएंटल इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट मेडिसिन व्हिच इज गिवन इन आवर होम्योपैथी वॉज डिस्कवर्ड बाय ईश्वरचंद्र विद्यासागर. ही यूज टू प्रैक्टिस होम्योपैथी. राजा राधाकांत देव बहादुर, सो ही वॉज अनदर पायनियर इन होम्योपैथी हु हिमसेल्फ वॉज ट्रीटेड बाय होम्योपैथी एंड क्योर. बाबू राजेंद्र लाल दत्ता का बर्थ हुआ था 1818 में एंड ही वॉज अ बिलोंग टू द फेमस दत्त फैमिली ऑफ वेलिंगटन स्क्वायर इन कैलकाटा. एंड ही वॉज अ बिग बिजनेस मैन एंड ही वॉज अ वेरी ऑनेस्ट बिजनेस मैन. एंड ही वॉज द फर्स्ट टू गिव होम्योपैथी अ फर्म फाउंडेशन इन इंडिया. डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार, एज वी टोल्ड बिफोर हैंड, ही वॉज कन्वर्टेड टू होम्योपैथी बाई बाबू राजेंद्र लाल दत्ता. डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार वॉज नॉट इन फेवर ऑफ होम्योपैथी फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग. तो ही वॉज वेरी क्वालिफाइड एंड एडवांस्ड इन द फील्ड ऑफ एलोपैथिक मेडिसिन. और उस समय में हम लोग का जो उनका अगर कहानी हम देखेंगे, तो ही वॉज बॉर्न एट नवम्बर 2, 1833 इन पाइकपरा नियर हावड़ा. एंड ही वॉज अ MD. एंड द कैलकाटा जर्नल ऑफ मेडिसिन ये उनका द्वारा एडिटेड होता था. उसके बाद एक कंडीशन ऐसा आया कि ही वॉज ऑलमोस्ट इन द इंडियन मेडिकल एसोसिएशन जो उस समय में था, तो वहाँ का प्रेसिडेंट बनने जा रहे थे. एंड इस समय में कुछ ऐसा कुछ सेमिनार होने का बात था जहाँ पे इनको एलोपैथिक मेडिसिन और कंटेम्पोररी और दूसरे मेडिसिन के बारे में बोलना था. एंड ही वॉज नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड इन होम्योपैथी. तो इन्होंने कुछ होम्योपैथी के बारे में कुछ नेगेटिव जो चीज़ें हैं ये बोलने का फैसला लिया था. और ये चीज़ बोलने के लिए इन्होंने होम्योपैथी का कुछ बुक्स पढ़ने के लिए मंगवाए और इन्होंने पढ़ा. ये पढ़ने के बाद उनका मन में आया कि होम्योपैथी में कुछ तो देयर इज समथिंग वेरी यूनिक इन होम्योपैथी. सो दिस चेंज हिज माइंड एंड ही डिड नॉट टेल एनी नेगेटिव पॉइंट इन दैट सेमिनार. ही केम टू द टच ऑफ बाबू राजेंद्र लाल दत्ता हु कन्वर्टेड हिम इन टू कम्प्लीटली इन टू होम्योपैथी. सो ही ऑल्सो इंस्पायर्ड डॉक्टर जे सी बोस एंड डॉक्टर प्रताप चंद्र रॉय
एंड ही द रिकरेंट मलेरियल फीवर एंड ब्रोंकियल फीवर होने के कारण 1904 में फेब्रुअरी 23 में इनका डेथ हुआ था। नाउ सतीश चंद्र सामंता, वी गेट अ वेरी स्मॉल पिक्चर ऑफ डॉक्टर सतीश चंद्र सामंता हियर। इट इज अ स्टैम्प फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू एडवांस होम्योपैथी इन द इंडियन लेजिस्लेटिव असेंबली। ही वॉज द पर्सन ही फ्रॉम मिदनापुर ऑफ वेस्ट बंगाल। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल द एफिलिएशन ऑफ द इंडियन गवर्नमेंट टू होम्योपैथी वॉज हिज एफोर्ट। आगे बढ़ते हैं। 1864 डॉक्टर बेरिग्नी फ्रॉम ऑस्ट्रिया केम टू इंडिया एंड एस्टैब्लिश अ होम्योपैथिक डिस्पेंसरी। इट वॉज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट डिस्पेंसरी ऑफ होम्योपैथी। 1867 डॉक्टर लियोपोल्ड सल्जर ऑफ एटाक्सांड्रिया एंड एन एलोपैथ कन्वर्टेड टू होम्योपैथी। ही केम टू इंडिया एंड प्रैक्टिस फॉर 17 ईयर्स। डॉक्टर लियोपोल्ड सल्जर वॉज अ डिसाइपल ऑफ हैनीमैन। On 16 February, Dr. Mahendralal Sarkar, again we come to Dr. Mahendralal Sarkar, this time by this 1867, he was the second MD of Calcutta Medical College and Vice President of Bengal branch of British Association. He declared his conversion to homeopathy. तो ये एक साल है 1867 जिस समय में दो बहुत ग्रेट पर्सन डॉक्टर लियोपोल्ड साल्जर एंड द कन्वर्शन ऑफ डॉक्टर मोहनदलाल सरकार टू होम्योपैथी इट हैपेंड। थ्रू आउट द अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया वी कैन सी अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन फादर ऑगस्टस मूलर। फादर ऑगस्टस मूलर ही ओपेंड अ होम्योपैथिक डिस्पेंसरी एट मैंगलोर। He was also a disciple of Hanuman and in South India this was another very important foundation of homeopathy by Father Augustus Müller. Dr. Pratap Chandra Majumdar, as we told beforehand, he was a great practitioner. Pratap Chandra Majumdar, he was an LMS from the Calcutta Medical College in allopathic medical system in 1878, and he got an honorary degree of MD from USA converted to homeopathy by his father-in-law Dr. B.L. Bhaduri. Now another name, Dr. B.L. Bhaduri, Bihari Lal Bhaduri, he was very very eminent homeopathic physician and he converted his son-in-law Pratap Chandra Majumdar to homeopathy. As we see, हम लोग ये देख रहे हैं कि जैसे कि आप महेंद्र लाल सरकार को देखिए, प्रताप चंद्र मजूमदार को देखिए, दीज आर द ग्रेटेस्ट पर्सन इन द फील्ड ऑफ एलोपैथी। तो इन्होंने होम्योपैथी के अंदर का जो साइंस है इसको बहुत गहराई से समझा एंड दे देमसेल्फ कन्वर्टेड इनटू होम्योपैथी। नाउ वी सी दैट बिहारीलाल भादुरी ही फोर्टिफाइड हिज ग्रैप ऑफ हैनीमैनियन होम्योपैथी एज अ वर्थी असिस्टेंट टू डॉक्टर लियोपोल्ड साल्जर। डॉक्टर साल्जर जो अभी अभी पिछले स्लाइड में हमने देखा है, डॉक्टर साल्जर फॉर अ लॉन्ग टाइम ही प्रूव्ड अ नंबर ऑफ इंडिजीनियस ड्रग एंड रोट अ लार्ज नंबर ऑफ बुक्स इन इंग्लिश एंड बंगाली। ही एडिटेड द इंडियन होम्योपैथिक रिव्यू, द सेकेंड ओल्डेस्ट होम्योपैथिक जर्नल इन इंडिया। ही अटेंडेड द फोर्थ इंटरनेशनल होम्योपैथिक कांग्रेस हेल्ड इन शिकागो इन जून 1891। इसके साथ साथ हम लोग और भी नाम देख सकते हैं, जैसे कि डॉक्टर डी एन रॉय है, डॉक्टर अक्षय कुमार दत्ता है, डॉक्टर चंद्रशेखर काली है, डॉक्टर जे एन मजुमदार, जितेंद्र नाथ मजुमदार एंड ज्ञानेंद्र नाथ मजुमदार। देर आर मेनी मोर पर्सन हु यूज टू प्रैक्टिस होम्योपैथी एंड गिव होम्योपैथी हाइट इन कलकत्ता बाय दैट टाइम। थोड़ा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आते हैं, डॉक्टर दीवान जयचंद, ही वॉज बॉर्न 3 जुलाई, प्रेजेंटली इन वेस्ट पाकिस्तान का एरिया में जो है, लाहौर का मेडिकल कॉलेज से इन्होंने एलोपैथिक डिग्री हासिल किए थे एंड ऑन इसके बाद यूनाइटेड किंगडम में पोस्ट ग्रेजुएशन और बड़े डिग्री के लिए गए थे। ऑन रिटर्न टू यूनाइटेड फ्रॉम यूनाइटेड किंगडम ही ज्वाइन द सर्विस विद द पंजाब गवर्नमेंट। उस जगह पे डेप्यूटी सैनिटरी कमिश्नर के रूप में इन्होंने काम किया था। इसके बाद जो है कि ही रिजाइन सून आफ्टर एंड स्टार्टेड अ क्लिनिक एट लाहौर इन 1915। Now, Dr. Diwan Jaichand, he turned into a homeopath and he was a greatest of the practitioner by that time, and he came to Delhi
and he was the president of All India Institute of Homeopathy, Delhi branch. He was converted into homeopathy, and we can consider him as a pioneer of homeopathy. Another person, Dr. K.G. Saxena. अगर हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं इस जगह पे, वी आर कमिंग टू द नाउ 20th सेंचुरी, 18 से लेके अब हम 19 में आ रहे हैं. नाउ के जी सक्सेना वॉज बॉर्न ऑन 25 सितंबर एट 1912 एट डेली, एंड हिज अर्ली स्कूलिंग वॉज एट अम्बाला, हिज हाई स्कूल वॉज एट कराची, एंड ही मैट्रिकुलेटेड फ्रॉम डीएवी हाई स्कूल. डॉक्टर के जी सक्सेना ही वॉज अवॉर्डेड पद्मश्री फॉर हिज ग्रेट वर्क इन होम्योपैथी. वी कैन सी दैट वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन अनदर महेशचंद्र भट्टाचार्य. महेशचंद्र भट्टाचार्य वी कैन सी द फर्स्ट फार्मासिस्ट एवर ऑफ इंडिया, एंड ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू राइट अ फार्माकोपिया इन इंडिया. सो इंडियन होम्योपैथिक फार्माको HPI जो हम लोग देखते हैं, होम्योपैथिक फार्माकोपिया ऑफ इंडिया, तो इससे पहले महेशचंद्र भट्टाचार्य ने अपना एक फार्माकोपिया तैयार किए थे, एंड ही वॉज अ पायनियर इन सेलिंग गुड क्वालिटी मेडिसिन एट चीप रेट एट कैलकाटा. तो मोहेश भट्टाचार्य एंड कंपनी करके मेडिसिन का फैक्ट्री जो कलकत्ता में उन्होंने लगा थे, ही वॉज द फर्स्ट फैक्ट्री बाय एनी इंडियन इन इंडिया. सो विल कंटिन्यू एज बिकॉज दिस इज अ वेरी वास्ट चैप्टर, तो वी आर गोइंग अ लिटिल बिट एट ए ग्लास. हम छोटा छोटा करके आगे बढ़ रहे हैं, और हम लोग को ये देखना होगा कि जो टाइम के अकॉर्डिंगली द स्टार्टिंग ऑफ इंडिया, तो वी कैन हैव अ शॉर्ट रिकैप, दैट इज द स्टार्टिंग बाय जॉन मार्टिन हॉनिंगबर्गर. इसके बाद बाबू राजेंद्र लाल दत्ता कलकत्ता में, ही कन्वर्टेड अगेन महेंद्रलाल सरकार. आफ्टर दैट प्रताप चंद्र मजुमदार, बिहारी लाल भादुरी, डी एन रॉय, जे एन मजुमदार, जो ईस्टर्न रीजन में कलकत्ता से पूरा इंडिया में धीरे धीरे पॉपुलर होने लगा होम्योपैथी, और साउदर्न में जो तंजौर में नेटिव हॉस्पिटल, इसको याद रखना पड़ेगा, एंड फादर ऑगस्टस मुलर मैंगलोर में, नॉर्थ ईस्टर्न साइड में, नॉर्थ वेस्टर्न साइड में दीवान जयचंद. के जी सक्सेना ही वॉज अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ द कमिटी बाय द टाइम द वेन होम्योपैथी वॉज बीन एफिलिएटेड एंड रिकोगनाइज बाई इंडिया गवर्नमेंट. सो विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट पार्ट. थैंक यू.